आओ दिखाता हूँ अपने पैर का कमाल। एक ही लात में गाड़ी का चटनी बना दूंगा। इसी गाड़ी का चटनी बनने वाली है, पर उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा।